स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा आयशा यासीन वल मोहम्मद यासीन। जी आयशा बेटा, आप रेडी हैं तो आ जाइए। शाबाश, ठीक है। अच्छा, आपसे डेस्कटॉप से ही कुछ सवाल पूछते हैं। आप मुझे बताएं कि किसी भी आइकन के कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं। क्या क्या कहा जाता है? एक टेक्स्ट पार्ट होता है। अच्छा, ये जो डेस्कटॉप के पीछे तस्वीर लगी हुई है बड़ी सारी, इसको क्या कहा जाता है? वॉलपेपर। शाबाश, वेरी गुड आयशा बेटा, आपको लाइक है। अच्छा जी, रुक जाए होमरो, आपकी यहाँ पे होमरो का ही बोर्ड ओपन है। नहीं रुक जाए जी, ये और पे लिखवाना है। स्टार्ट करेंगे बेटा, शाबाश। यस जी, देखते हैं कि आयशा क्या स्कोर देती है। ये नया मैंने इसके बाद से आपका टेस्ट है। यही पूछना नहीं, पूछना तो सवाल तो यस। चलें जी, बच गई हैं आप। 41 स्कोर आ गया है। अगर 40 होता तो फिर स्कोर पे और होता। यहाँ पर है जी 41। 23 मिस्टेक्स की आपने, अगर एक काट ली जाती तो फिर स्कोर फिर फ़र्क आ जाता। लेकिन चलें, हम अभी नहीं मिस्टेक काटते। 92.6 नहीं करो, नहीं करो, आपकी एक्यूरेसी है। तो इस हिसाब से बेटा आपका स्कोर बन गया।